तो हेलो दोस्तों, ये 8000 का फोन आपको लगेगा कि 18000 का फोन है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बात करने वाले Redmi A4 के बारे में। डिस्प्ले की बात करते हैं 6.88 इंच का डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है, जो कि आपको अच्छा ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा, अच्छा रिफ्रेश रेट का देखने को मिल जाएगा दोस्तों। वही दोस्तों बात करते हैं प्रोसेसर का, तो प्रोसेसर इसमें स्नैपड्रैगन का 4S Gen 2 प्रोसेसर इसमें लगाया गया है, जो कि एक बढ़िया चिपसेट इस बजट रेंज में माना जाता है दोस्तों। वही दोस्तों बात करें इसका मेन कैमरे का, तो मेन कैमरा इसका 50 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और सेल्फी कैमरा आपको 5 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है दोस्तों। बात करें इसका बैटरी का, तो बैटरी इसका 5160 मिली एम्पियर का बैटरी देगा, साथ ही में आपको 18 वाट का चार्जर भी देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो फोन देखने में काफी इंटरेस्टिंग, काफी बवाल का है इस बजट रेंज में दोस्तों। अगर आप लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप लोग चैनल पे नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, सपोर्ट, लाइक, शेयर जरूर करके जाइएगा, क्योंकि आप लोग का प्यार और सपोर्ट से हम आगे वीडियो बना पाते हैं। तो प्लीज यार, आई कैन बिग रिक्वेस्ट टू सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक यू।